तो यहाँ पर मेरे सामने आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर एक सीलिंग फैन रखा हुआ है। जो सीलिंग फैन हमारा सप्लाई देने के बाद वो हमारा घूम नहीं रहा है, लेकिन इसके अंदर से साउंड भी नहीं निकल रहा है। तो इसका मतलब ये जो सीलिंग फैन है वो हमारा पूरी डेड कंडीशन में है। तो जब भी ऐसे प्रॉब्लम आता है फुल डेड कंडीशन में, तो इसका जो 3 पॉइंट होता है, जो हमारा देखिए 2 पॉइंट जो रनिंग और स्टार्टिंग की जो 2 पॉइंट है, ये हमारा कॉमन वायर है देखिए। तो इसमें हमारा दो एक कॉमन वायर रहता है, दो हमारा पॉइंट रहता है। तो हम कॉमन वायर से इन तीनों पॉइंट को चेक किया, इसके बाद इसमें हमारा कोई कुछ भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है। इसका मतलब यहाँ पर जो इसकी वाइंडिंग है वो हमारा कहाँ पर ब्रेक हुआ, तो इसके कारण से इसमें हमारा कनेक्शन प्रॉपर्ली नहीं मिल पा रहा है। तो हम पहले इसको ओपन करके हम चेक करेंगे इसमें कौन सी साइड की वाइंडिंग की प्रॉब्लम है, तो इसको हम चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको ओपन करने के बाद जो प्रॉब्लम यहाँ पर मोस्टली यहाँ पर जो सीलिंग फैन में 80% सीलिंग फैन में ऐसा प्रॉब्लम आता है, जो यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग और रनिंग की जो वाइंडिंग की जो कनेक्शन यहाँ पे लगा होता है, देखिए यहाँ पर देखिए स्पार्क होके, देखिए मैं यहाँ पे आप लोगों को क्लियरली दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे स्पार्क होके जो हमारा, तो देखिए यहाँ पर मैं अच्छे से जूम करके आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर जो कॉमन वायर के जो कनेक्शन है, देखिए यहाँ पर इस वाइंडिंग से और इस वाइंडिंग से जो कनेक्शन यहाँ पे मिला, देखिए ये कनेक्शन हमारा यहाँ पर देखिए जल चुका है। तो इसके कारण से जो हमारा सीलिंग फैन है वो हमारा घूम नहीं रहा है। तो आपको इस चीज़ को यहाँ पे ध्यान रखते हुए चेक करना, जो सीलिंग फैन की जो वाइंडिंग है वो हमारा पूरा मतलब सब टाइम ख़राब नहीं होता है। बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर जो कनेक्शन लगा होता है इसमें हमारा प्रॉब्लम आता है, तो आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आने वाले वीडियो के साथ।